पर हम टाइपर सेट कर देंगे तो साउंड रिमूव नहीं होगा। शॉप पे चल के सीतामढ़ी से। सो लोग मैं छोटू बाइक पॉइंट खजूली से और ये मेरे पास यामाहा कंपनी का MT-15 बाइक। और अब इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम ये है ना, इंजन से काफ़ी ज़्यादा टिक टिक का नॉइज आ रहा है और आप लोगों को तो हम साउंड सुना रहे हैं, बट ये जो बाइक है हमारे मार्केट से नहीं है। ये बाइक आया है हमारे शॉप पे चल के सीतामढ़ी से। और इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम ये है ना कि इंजन से काफ़ी ज़्यादा टिक टिक का नॉइज आ रहा है और साउंड सुनने में भी काफ़ी ख़राब लग रहा है। आप लोगों को सबसे पहले मैं थोड़ा आपको साउंड सुना रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, चलिए इग्निशन ऑन करते हैं और बाइक को करते हैं स्टार्ट। देखिए नॉर्मली देख ले इंजन से किस तरह से टिक टिक का नॉइज आ रहा है। क्या ये साउंड टाइपड का है या फिर रॉकर आर्म कट गया है या फिर टाइमिंग चेन का है, आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक में रहिए और चैनल पर नया तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और क्या आप लोगों के बाइक में भी इस तरह से साउंड आ रहा है, एक बार हमें कमेंट जरूर से कर दीजिएगा। तो अभी सबसे पहले बाइक का लेफ्ट हैंड साइड का ये जो है टैंक कॉल्ड, इसको ओपन करेंगे और बाइक का यहाँ से टाइपड कवर को ओपन करेंगे। सबसे फर्स्ट टाइपड कवर ओपन करके देखते हैं क्या टाइपड में फ्री प्ले है, फिर रॉकर आर्म कट गया है या फिर हमारा केम शाफ्ट कटा हुआ है, जिसके बाद इस तरह का काफ़ी ज़्यादा नॉइज आ रहा है। सो गाइस देखिए बाइक का हमने तो यहाँ पर टाइपड कवर ओपन कर लिया है। पिस्टन को हमने टॉप पोजीशन पे कर लिया, टाइमिंग सेटिंग कर दिया। यहाँ पे कभी भी हम टाइपड को टेस्टिंग करते हैं तो सबसे पहले हमारा पिस्टन जो है टॉप सेंटर में होना चाहिए, यानी कि TDC सेंटर में होना चाहिए। बाइक का जो इंजन से जो टिक टिक का नॉइज आ रहा था, वो नॉइज आने का रीज़न है इसको अगर आप यहाँ से देखिएगा ना, यहाँ पे देखिए ये हो गया चिड़िया रॉकर, ये हो गया चिड़िया रॉकर एग्जॉस्ट वाला। और इसके अंदर में एक लगा रहता है छर्रा, जैसे इनलेट में यहाँ पे दिख रहा है ना, उसी तरह से एक यहाँ पे छर्रा लगा रहता है जो कि इस तरह से अप डाउन कर रहा है ना। टाइपड में देख रहे हैं कितना ज़्यादा फ्री प्ले है। अगर इस पर हम टाइपड सेट कर देंगे तो साउंड रिमूव नहीं होगा। क्यों रिमूव नहीं होगा? अगर हम यहाँ से साइड से देख रहे हैं तो इसका जो गोली है ना, इस तरह से गोली है आगे वाला, गोली के अंदर फ्री प्ले यानी छर्रा जो है ना, चिड़िया के अंदर जो रॉकर लगा है यहाँ पे, इसके अंदर देखिए किस तरह से फ्री प्ले आ गया, यहाँ से देखने में लग रहा है। तो अभी क्या होगा, इसका चिड़िया असेंबल खोलने के लिए सबसे पहले इस प्लेट को ओपन करते हैं, टाइमिंग चेन को नीचे करते हैं, उसके बाद यहाँ से पिन बाहर निकालेंगे, उसके बाद हमारे एग्जॉस्ट वाला चिड़िया रॉकर खुल के आ जाएगा बाहर। और चिड़िया एग्जॉस्ट वाला क्यों इतना ज़्यादा कटता है, क्योंकि ये अभी मैंने ये MT के अंदर ही नहीं, इससे पहले एक R15 के अंदर भी देखे थे, सेम प्रॉब्लम था। उसके साथ अभी MT में ये प्रॉब्लम है, चिड़िया क्यों कट जाता है। वीडियो के अंदर डिटेल शेयर करेंगे चिड़िया बार बार कटने का रीज़न क्या है। एक हमारे पास आया था MT-15 जिसके अंदर ऑलमोस्ट बाइक 13-14 हज़ार किलोमीटर चला था। उस बाइक में भी सेम प्रॉब्लम था, सेम साउंड था, लेकिन उसका भी एग्जॉस्ट का चिड़िया रॉकर जो है वो कट चुका था। अभी भी इस बाइक का चिड़िया रॉकर यहाँ पे देख रहे कट चुका है। आप लोग ऐसा क्या गलती नहीं करें जिससे आपके चिड़िया से जल्दी साउंड ना आए, तो आप लोग वीडियो में अंत तक मेरे। तो ये बाइक का हमने एक स्पेयर ओपन कर लिया है, टाइमिंग चेन यहाँ पे नीचे कर दिया, एडजस्टर हमने खोल के सेट कर लिया। और ये टाइमिंग चेन का जो एडजस्टर है ना, टेंशनर, ये अभी परफेक्ट सही है। अगर यहाँ पे प्रूफ के तौर पर बात कर ले, देखिए इसको हम तो छोटा कर रहे हैं ना, और टाइमिंग चेन भी अभी सही है। देखिए एडजस्टर हमारा ऑटोमेटिकली बाहर जा रहा है। अगर ऑटोमेटिकली बाहर नहीं जा रहा है तो उस टाइम एडजस्टर खराब रहेगा, तो भी टिक टिक का साउंड आएगा। ये सभी टेस्टिंग करने के बाद पता चला कि भाई ये टाइमिंग चेन ढीला है, नहीं एडजस्टर खराब है ऑलमोस्ट इस। और ये यामाहा R15 वर्जन 4 है, वर्जन 3 है, MT-15 है। इन सब का ये टेंशनर का प्राइस क्या है आप लोगों को पता है तो एक बार हमें कमेंट कीजिए, क्योंकि इससे पिछले वीडियो ने आप लोगों को प्राइस भी दिखाए थे इसका और पार्ट नंबर भी दिखाए थे। एग्जैक्ट प्राइस पता है तो फटाफट से कमेंट कीजिए टेंशनर का प्राइस क्या है। भाई काफ़ी कॉस्टली टेंशनर आता है। जो इंजन से टिक टिक का नॉइज आ रहा था वो आ रहा था भाई इसका रॉकर आर्म से। रॉकर आर्म यानी एग्जॉस्ट साइड का जो चिड़िया है, देखिए ये किस तरह से कट गया और इसके अंदर का जो छर्रा है ना, ये एक एक करके खराब हो गया है। देखिए यहाँ पे देखिए किस तरह से इसके अंदर सेंटर प्ले आ गया है, देख रहे हैं यहाँ पे आगे पीछे हो रहा है। और ये कटने का रीजन है कि बाइक के इंजन के अंदर आप लोग गलत इंजन ऑयल यूज किए हैं। 2 इंजन ऑयल है, दोनों कैस्ट्रोल का है। अभी तो नया पैकिंग कैस्ट्रोल में भी फुल्ली सिंथेटिक इंजन लगा है मार्केट में। तो जो कंपनी का रिकमेंड रहता है क्या, ये फर्स्ट लेटर है ये 10 और लास्ट का 30 है। तो फर्स्ट लेटर जो है यहाँ 10, ये जितना कम रहेगा उतना बेटर रहेगा। लास्ट का 50 एक चलेगा, क्योंकि हीट के लिए दिया इतना सेल्सियस तक इंजन हीट होगा तो आपका इंजन ऑयल जो है खराब नहीं होगा, इंजन को प्रॉपर ल्यूब करेगा, मेंटेन करके रखेगा। लेकिन फर्स्ट लेटर जो है 10, ये दर्शाता है लेटर कि इंजन ऑयल आपका कितना मोटा है कितना पतला है, यानी कि इंजन ऑयल जो थिकनेस होता है वो कितना मोटा है कितना पतला है। तो अगर ये 20 डाल दीजिएगा तो फिर इंजन ऑयल थोड़ा मोटा होगा, फिर आपके इंजन का कल पुर्जा घिसना स्टार्ट हो जाएगा। मान लीजिए इसी की जगह 20-40 अगर यूज कर रहे हैं तो ये गड़बड़ है। 20 के जगह 10-40 है तो आप डाल सकते हैं, 10-50 है डाल सकते हैं, 10-60 है डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन 20-50 है 20-40 है तो ये बिल्कुल गलत है।
1040 डालिए, 1050 डालिए, 1060 डालिए, चलेगा। लेकिन फर्स्ट लेटर आपका जो कंपनी रिकमेंड है 10 है, तो वो आपको 10 ही होना चाहिए। और इस बाइक का कस्टमर का कहना है कि इस बाइक में कहीं पे इंजन ऑयल रिप्लेस करवाया था, वहाँ पे 2050 डाला। 2050 जैसे इंजन ऑयल इंजन के अंदर डाला, ऑलमोस्ट 1000 किलोमीटर जाते जाते इसका चिड़िया रॉकर जो है ये कट गया। और कटने का रीजन है कि प्रॉपर इसके अंदर इंजन ऑयल नहीं गया, जिसके वजह से इसका छर्रा देख रहे अंदर वाला चमक रहा है, छर्रा इसका कट गया, जिसके वजह से इंजन से आने लगा टिक टिक का नॉइज। अगर इसको हम टाइपर भी सेटिंग कर देते तो भाई ये काफ़ी सीन हो जाता, क्योंकि चिड़िया कटा हुआ है। अगर इस पर टाइपर सेटिंग कर देते तो 2-4 रोज के लिए साउंड बंद हो जाता, लेकिन इसका केम शाफ्ट कट जाता। केम शाफ्ट कटता तो 1000-1500 का कस्टमर को फिर से लॉस आता। तो अब इस बाइक के अंदर मैं ब्रांड न्यू चिड़िया रॉकर इंस्टॉल करूंगा। मेरे पास Yamaha R15 है, MT-15 है, वर्जन 3 है, वर्जन 4 है। इन सब में आपको ये पार्ट नंबर का चिड़िया रॉकर आर्म परफेक्ट आ जाएगा। देखिए, बल्ब रॉकर आर्म ए, यानी एग्जॉस्ट साइड का है, और इनलेट साइड का दूसरा आता है, क्योंकि इनलेट साइड के अंदर VVA लगा हुआ है, इसका दूसरा बल्ब आता है, इसका दूसरा रॉकर आता है। बस एग्जॉस्ट साइड के अंदर दोनों एक ही जगह टाइपर सेटिंग करने के लिए। तो अब बात कर लीजिए, एग्जॉस्ट साइड का जो चिड़िया रॉकर का प्राइस है 650 रुपया, वो भी 2025 का है, लेकिन अभी इसका प्राइस बढ़ गया 2026 में। बल्ब रॉकर आर्म, और ये इसका पार्ट नंबर, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है। एडजस्टिंग बोल्ट है। अब दोनों में देखिए कितना ज़्यादा का डिफरेंट है। काफ़ी मैकेनिक भाई लोग क्या करते हैं, इस छर्रा को बाहर निकाल के उसको बेल्ट करवा देते। जैसे इससे पिछले आप एक होंडा SP बाइक का वीडियो देखे होगा, जहाँ पे इसका छर्रा कट गया था, इसको बाहर निकाल दिया पिन को, और एक छर्रा रिप्लेस कर दिया आफ्टर मार्केट को, और यहाँ पे बेल्ट कर दिया। भाई जुगाड़ कभी भी इंजन के अंदर नहीं करना है। जो स्पेयर डेड है सीधा स्पेयर रिप्लेस कीजिए, स्पेयर से कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। और एडजस्टिंग बोल्ट है, देखिए एक बोल्ट का प्राइस है 101 रुपया। भाई गजब है। SP125 में है, क्योंकि इसके अंदर देखिए एक पॉइंट बना हुआ है, एक ये आगे से पॉइंट बना है, जो कि नॉर्मल अगर बोल्ट डालिए तो फिर आपको काफ़ी सीन होगा। तो अभी चलिए एग्जॉस्ट साइड का चिड़िया रॉकर को हम सेटिंग करते हैं। कहीं चिड़िया रॉकर कटने की वजह से आ रहा था इंजन से टिक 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 का काफ़ी ज़्यादा नॉइज, और ये आ गया हमारा चिड़िया रॉकर पिन। कई बार ये पिन भी कट जाता है, तो ये भी आपको ध्यान देना है। पिन हमने टेस्टिंग की थी, पिन देखिए, तो पुराना वाले में बिल्कुल फ्री प्लेन है, तो नया वाला में बिल्कुल फ्री प्लेन नहीं होगा। तो हॉल है, इस हॉल को आपको दाहिने साइड डाल के सेटिंग करना है, ताकि इसके अंदर जो है 4 mm का एल्की बोल्ट परफेक्ट टाइट हो सके, नहीं तो पिन बाहर फेंक देगा। फेक सेटिंग हो गया। अब आप यहाँ पे एक प्लेट डाल के 4 mm एल्की बोल्ट ऐड करना है। जो टैपर वापर सेटिंग करता है, टाइमिंग सेटिंग करते हैं, क्योंकि टाइमिंग चेंज इसका रिप्लेस करना नहीं है। नॉर्मल इसका चिड़िया कटा था, जिसके वजह से टाइमिंग इसका डाउन करना पड़ा। अब तक चैनल पर नहीं तो भाई को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने से भाई मोटिवेट बनता है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और अपने दोस्त के साथ जरूर से शेयर कीजिएगा। सो गाइस देखिए, बाइक का हमने टाइमिंग सेटिंग कर लिया, चिड़िया रॉकर आर्म सेटिंग कर लिए, तीनों बोल्ट को हमने परफेक्ट टाइट कर दिया। 4 mm एल्की बोल्ट, 8 mm रिंग स्पिनर लगे इस बोल्ट को टाइट किया है, 4 mm एल्की रिंच लगे दोनों बोल्ट को टाइट किया। चिड़िया रॉकर सेटिंग कर लिया, टाइपर हमने परफेक्ट सेटिंग कर लिया, टाइमिंग हमारा परफेक्ट सेटिंग हो गया। और टाइमिंग सेटिंग करने के लिए देखिए, आप मैग्नेट को यहाँ से दोनों ढक्कन को ओपन करके 17 mm गोटी डाल के इसको थोड़ा थोड़ा मूव कीजिए, तो आपको यहाँ पे देखिए एक लिखा हुआ है पंचिंग किया हुआ है, और एक मैग्नेट ढक्कन के अंदर पंचिंग किया। दोनों को सेंटर कर लीजिए। पिस्टन आपका टॉप सेंटर में आ जाएगा, यानी कि TDC में आ जाएगा। उसके जस्ट बाद केम को आपको यहाँ पे सेंटर, केम को सेंटर करना है, और टाइमिंग स्पॉकेट के ऊपर एक पिंच किया हुआ है, दूसरा देखिए यहाँ पे, दोनों को सेंटर कीजिए तो हेड का टाइमिंग बन गया। और इन दोनों को टाइमिंग सेटिंग कीजिए, पिस्टन आपका टॉप में चला गया, और दोनों टाइमिंग आपका परफेक्ट सेटिंग हो गया। और कभी भी टाइपर सेट करते हैं तो इस तरह का टाइपर फिलर गेज लेकर के सेट कीजिए, बिना ब्लेड का। टाइपर आप सेटिंग कर रहे हैं विदाउट ब्लेड, फिर आपके बाइक में सबसे फर्स्ट स्टार्टिंग का इशू आएगा, क्योंकि कंप्रेसर जब तक जो है परफेक्ट नहीं बनेगा तब तक स्टार्टिंग का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होगा। और जो भी BS6 सीरीज का बाइक है, फिर चाहे वो बाइक है या फिर स्कूटी है, BS6 सीरीज, उन सब में आपको विदाउट फिलर गेज का टाइपर नहीं मिलाना है। अपने कॉन्फिडेंस के हिसाब से जाइएगा, फिर बाइक का वो सिस्टम खराब हो जाएगा। अभी देखिए 0.010 mm, यह है 0.08 mm का ब्लेड। ये ब्लेड डाल के आपको इनलेट में टाइपर सेटिंग करना है। यह आ गया हमारा 0.010 mm का ब्लेड, जो कि यहाँ पे देखिए आपको शायद कैमरा में रिफ्लेक्ट कर रहा है इसलिए नहीं दिख रहा है। 0.010 mm का ब्लेड है, और इधर देखिए इस तरह से हम ऐड किए, और देखिए इस तरह से हमारा फ्री प्ले परफेक्ट आना चाहिए। ज़्यादा ना टाइट से ये टाइपर फिलर गेज इसके अंदर मूव करना चाहिए, ना ही ज़्यादा फ्री से। अगर ज़्यादा टाइट से मूव करेगा तो फिर वो 0.010 mm का गैप नहीं है, 0.09 mm का गैप है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। जैसे ये ब्लेड आगे पीछे हो रहा है, देखिए दोनों में परफेक्ट आगे पीछे हो रहा है, दोनों का दोनों हमने टाइपर परफेक्ट सेटिंग कर लिया। अब चलिए इस बाइक के अंदर नया हेड ओरिंग डालते हैं। उसके साथ साथ लिखा हुआ है गैस्किट हेड कवर, जिसका प्राइस है 148 रुपये, वो भी 2025 का है। ऊपर में ये पार्ट नंबर आ गया, चाहे तो आप पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि ये जो
ओरिंग है, ये यामाहा का M1015 है, R15 है, R15 वर्जन 2 है, वर्जन 3 है, वर्जन 4 है, R15M है, मॉन्स्टर है। इस सातों गाड़ी में एक ही पार्ट नंबर का ये हेड ओरिंग परफेक्ट आ जाएगा, कोई भी डिफरेंट नहीं है। एक सेल्फ दबाए स्टार्ट, हेड तक हमारा इंजन ऑयल परफेक्ट आ रहा है। ज़्यादा देर इसको छोड़ेंगे तो भाई वही सीन होगा, ऑयल बाहर निकल जाएगा। अब चलिए बाइक को बंद करते हैं। तो गाइस ये जो एमटी बाइक को हम ओपन किए थे चिड़िया रॉकर असेंबल रिप्लेस करने के लिए, जिससे इंजन से काफ़ी ज़्यादा टिक टिक का नॉइज आ रहा था। अब इसका चिड़िया रॉकर हमने असेंबल रिप्लेस कर दिया, टाइमिंग सेटिंग कर लिए, बाइक के अंदर हमने कूलेंट डाल दिया, साथ ही बाइक का इंजन ऑयल का फिल्टर रिप्लेस किए, इंजन ऑयल हमने नया डाल दिया, टैपर्ड को परफेक्ट सेटिंग कर लिए, सभी पार्ट को एक एक करके हमने सेटिंग कर दिया, सभी पार्ट को एक एक करके हमने सेटिंग कर लिया। अब चलिए फटाफट से बाइक को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं इंजन का साउंड किस तरह से आ रहा है। क्योंकि पहले आप देखे थे कि थोड़ा बाइक को जैसे स्टार्ट करते थे इंजन से टिक टिक का नॉइज आ रहा था, और जैसे जैसे इंजन गर्म हो रहा था वैसे वैसे इसका साउंड बढ़ते चला जा रहा था। और इस प्रॉब्लम को लेकर कस्टमर कहीं पर टाइपर्ड भी इसका सेटिंग करवा ले, लेकिन टाइपर्ड सेटिंग करवाया तो 1 से 2 ही रेस सही चला, उसके बाद दोबारा से साउंड है। क्योंकि जैसे ही बाइक का टाइपर्ड सेट किया, ये जो चिड़िया रॉकर के अंदर जो फ्री प्ले है, ये इसका जो फ्री प्ले है वो एक तरफ चला गया, उसके बाद टैपर्ड में तो फ्री प्ले कम गया, टैपर्ड तो सेटिंग हो गया, लेकिन 1-2 रोज चलने के बाद इसके अंदर का जो भी इसके अंदर छर्रा बचा था वो दोबारा से टूट गया। और टूटने के वजह से क्या हुआ, फिर से टैपर्ड में फ्री प्ले आ गया, जिससे इंजन से आ रहा था टिक टिक का नॉइज। और साथ ही रॉकर आर्म जो कटा हुआ है तो यहाँ से भी घिर घिर का नॉइज आएगा, जैसे लग रहा था कि इंजन के अंदर कोई चीज़ टूट रहा है। तो अभी चलिए फटाफट से बाइक का इग्निशन ऑन करते हैं और करते हैं सेल्फ से स्टार्ट। देखिए बाइक को हम फाइनल स्टार्ट कर लिया और साउंड हमारा मस्त मोला मक्खन वाला फील दे रहा है, जैसे लग रहा है कि न्यू बाइक है। अब देख लिए इंजन का साउंड पहले में और अभी में कितना ज़्यादा डिफरेंट है। इस बाइक का फ्रंट व्हील का बैरिंग नया डाला है, थ्रोटल केबल नया लगा है, रियर व्हील का काम हुआ है, सस्पेंशन का काम हुआ है, स्विंग आर्म का एयर फिल्टर नया डाला है, फ्यूल का प्रेशर टेस्टिंग किया है, F5 क्लीनिंग किया है, इंजेक्टर क्लीन हुआ है। यानी कि बाइक हमारे शॉप पे आया था मेजर सर्विस के लिए, बोला कि जो जो प्रॉब्लम है भाई इसका A to Z सोल्यूशन दूर कर दीजिए। और बाइक कस्टमर भाई जो हमारे शॉप पे छोड़ के चला गया है, क्योंकि बाइक के अंदर काफ़ी प्रॉब्लम था, कई जगह से दिखा के परेशान हो गए थे, तब जाके हमारे शॉप को विजिट किया। आप लोग के बाइक में भी चिड़िया रॉकर से कभी साउंड आया और टैपर्ड सेटिंग करवाते फिर से साउंड आ रहा है, तो एक बार रॉकर आर्म को जरूर से टेस्टिंग करवाए। रॉकर आर्म में अगर फ्री प्ले रहा फिर वो कितना भी टाइपर्ड सेट करवा लीजिए तो आपके बाइक का साउंड जो है रिमूव नहीं होगा। अगर टाइमिंग चेन का साउंड है तो भाई जल्द से जल्द टाइमिंग चेन नया डलवाइए, नहीं तो हेड का अगर टाइमिंग चेन सबसे ज़्यादा R15 में टाइमिंग चेन उतारता है, टाइमिंग चेन ढीला हुआ टाइमिंग चेन उतरेगा, उस टाइम आपका क्रैंक भी बैठ सकता है, पिस्टन भी बैठ सकता है और हेड का तो बैन बजेगा ही बजेगा, उस टाइम आपको मोटा मोटा रकम लगा। तो साउंड जैसे ही इंजन के अंदर आता है तुरंत आप सर्विस सेंटर विजिट किया या फिर किसी नियर मैकेनिक को विजिट करके प्रॉब्लम का सोल्यूशन जल्द से जल्द करवाए। अगर इंजन के अंदर साउंड में लापरवाही कीजिएगा तो फिर आपको काफ़ी मुसीबत बढ़ जाएगा। अगर एक बार इसका इंजन बुरी तरह से बैन तो पूरे 15 से 20 हज़ार रुपया आएगा ऑलमोस्ट कॉस्ट इस बाइक का फुल इंजन का काम होने में। इस बाइक का स्पेशली टाइपर्ड सेटिंग कैसे किया जाएगा, टाइमिंग चेन कैसे रिप्लेस करना है, इन सब के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।